हेलो दोस्तों, वाई ई म्यूजिक की तरफ से आपको स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं लेके आया हूँ आपके लिए सोनाडाइन का स्टीरियो एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर है SC3070। दोस्तों, ये बिल्कुल ही क्लीन एंड मिंट कंडीशन में है। कंडीशन आप इसकी देख सकते हैं, बिल्कुल क्लीन कंडीशन है इसकी। ये फ्रंट, ये टॉप भी देख लीजिए। ठीक है दोस्तों, कंडीशन आपने इसकी देख लिया। उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये बिल्कुल ही ओरिजिनल है, कहीं से कोई रिपेयर नहीं है, कुछ भी इसका पार्ट्स कोई चेंज नहीं है, बिल्कुल ओरिजिनल परफेक्ट एकदम जैसा कंपनी से ही आता है वैसे ही ओरिजिनल है, इसमें कोई छिड़कानी नहीं है। ठीक है दोस्तों, मैंने इसके बारे में आपको बता दिया है। अब टाइम ना वेस्ट करते, पहले मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। दोस्तों, इसमें मैंने अपना CD प्लेयर अटैच करा हुआ है, वो मैं ऑन करता हूँ और फिर इसके आपके फंक्शन और इसका सब कुछ आपको चला के दिखाऊंगा। ये मैंने ऑन कर दिया है। कैसे बोलोगे? How do you do? ये इसका ट्रैवल मैंने बंद कर रखा था। ओहो, I love you इतनी जल्दी नहीं रे बाबा। ये इसका बेस कंट्रोल, ये इसका बैलेंस, राइट, ये लेफ्ट, कर्म करे तुमको पसंद तो वो शर्माएगी, तब समझो ये इसका मोनो, मछली जाल में इसका स्टीरियो, कर्म करे तुमको पसंद फिल्टर, वो शर्माएगी, तब समझो ये टेप मॉनिटर। जाल में फंस जाएगी। मैंने टेप में इनपुट दे रखा है इसका। आँखों से आँखें बोलो, कर दिया क्या जादू, जब वो कहे क्या जादू बोलो। तो ठीक है दोस्तों, ये बॉलीवुड का सॉन्ग था, इसलिए आपको ज़्यादा नहीं मैं सुना सकता। अब मैं आपको थोड़े इसके फंक्शन बता देता हूँ। ये इसका इनपुट सेलेक्टर है टेप, जिसमें मैंने आपको इनपुट दे रखा था। ये ट्यूनर FM के लिए, ये फ़ोनों के लिए, टर्नटेबल के लिए मैग्नेटिक सैरामिक, जिस पे आपको चलाना हो। ये इसका लाउडनेस इनबिल्ट वॉल्यूम, ये टेप मॉनिटर, ये फिल्टर ऑन ऑफ, ये ट्रैवल, बेस एंड बैलेंस, मोनो स्टीरियो स्विच एंड पावर ऑन ऑफ स्विच। तो ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको इसकी बैक साइड दिखाता हूँ और फिर इसके प्राइस की बात करेंगे। तो दोस्तों, ये इसकी बैक साइड, ये इसके इनपुट सेलेक्टर, इसमें 5 पिन जैक लगता है। ये इसकी लीड है। ये सैरामिक टर्न टेबल के लिए, ये ट्यूनर, ये मैग्नेटिक टर्न टेबल के लिए, ये टर्न टेबल का ग्राउंड, ये रिकॉर्डिंग टेप के लिए, ये टेप जिसके लिए मैंने लगा रखा था, इनपुट दे रखा था इसमें। ये ऐसा केबल मिल जाता है, हम अवेलेबल करा देंगे अगर जिसको भी चाहिए। ये 5 पिन एंड RC। ये इसके स्पीकर लेफ्ट एंड राइट, ये इसका इनपुट के लिए, ये इसका पावर AC कोड, ये एक्स्ट्रा के लिए, जैसे आपको कुछ भी चीज़ से एक्स्ट्रा चलानी हो। बाकी आप इसकी पीछे देख लीजिए, सोनाडाइन का ये इलेक्ट्रिक प्राइवेट लिमिटेड। तो ठीक है दोस्तों, मैंने आपको इसको सब कुछ चला के भी दिखा दिया है, इसके सारे फंक्शन वगैरह मैंने बता दिए हैं और ये भी बता दिया है कि बिल्कुल ओरिजिनल एम्पलीफायर है, इसमें कोई रिपेयर नहीं है, बिल्कुल जैसे कंपनी से आता वैसे ही ये पीस है। चलिए अब इसके प्राइस की बात करते हैं। तो इसका प्राइस रखा हमने 7,000 रुपये, 7,000 रुपीज़। तो दोस्तों, जिस किसी को भी ये बाय करना है या लेना है, वो हमसे कॉन्टैक्ट कर सकता है, हमसे व्हाट्सएप पे चैटिंग कर सकता है या हमसे आके मिल सकता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो को लेते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह आपके लिए नए नए प्रोडक्ट के वीडियो लाता रहूँगा। तो आज के वीडियो को लेते हैं, धन्यवाद।